Welcome one and all. A very good afternoon to one and all present here, and thank you for joining us today. We are having today the inaugural day of the virtual course organized by DTPA, Technology for Every Professional That Should Know. It is my pleasure to introduce the galaxy of speakers who will share their knowledge and enhance our technical horizon. Today's conference has been limited to 100 registered participants from all across India and who wants to seriously upgrade their technical skill. Our speakers will guide about how we as professionals need to transform our traditional practice and adopt the futuristic approach of technologically advanced accounting and audit. Since last many years, DTPA has been holding programs on information technology for the professionals who has been our constant support and motivation in designing such programs such as these to make our professional brethren future ready. Before signing off, I would like to thank all the delegates, the president of DTPA, past presidents of DTPA, executive committee for their untiring and relentless efforts in organizing this 5-day program in such a short notice. Special mention to CA Sanjeev Sanghi, the advisor and think tank behind this program, CA Bharat D. Saraogi, my co-chairman, CA Narendra Kumar Goyal, president, DTPA, CA Rajesh Agarwal, secretary, Vikas Parakji, Sujit Bhia, my committee members, Amit Singhania, Sumit Biani, in making all the arrangements of this program. I hope we'll add value to their technical skill at the end of this 5-day program. Thank you. Now I would like to welcome our president of DTPA, CA Narendra Goyal, to give his presidential address. Narendra Bhia, over to you. Good afternoon and welcome everybody to this session. This is a 5-day IT course specifically designed for the seniors in profession, and the theme is IT for all. Friends, we all know that without IT, our profession nowadays, we cannot move. And all of us are struggling with the portals. Earlier, 5 years back when GST came, there were a lot of problems. Now we are all struggling with income tax portal. All these things we can handle easily once we have the knowledge. And Cham told me that they want to design it to make our profession. I was very happy, and instantly I gave my consent. They planned it so nicely over 5 days, from 3 p.m. to 5 p.m. and there will be galaxy of speakers as introduced by Cham. So I'm glad to see a lot of seniors in profession joining this program, and I'm told that people have joined from places other than Calcutta, all over India. And I also noted a few gentlemen from Indonesia and another place abroad. So my best wishes to all of you. Happy learning. And I now hand over to Sanjeev, the advisor of IT committee. In fact, I am thankful to Chairman Shyam, advisor Sanjeev, co-chairman Bharat Saraogi, Amit Singhania, Sumit Biani, the entire team of IT of DTPA for carrying this program so nicely, conducting this program so nicely. It required efforts to plan and execute. It's not easy. They have spared about 10 days of their schedule, busy schedule, in imparting us this training. So I once again thank them all and wish you happy learning. Over to Sanjeev now. Thank you, sir. President, for this warm start, and to Chairman Shyam Agarwal, Co-Chairman Bharat. Friends, this course, what we are talking of, is a serious course, a practical course, which is going to be covered in 5 days. There will be no rush. Each and every steps will be dealt with seriously. The broad idea behind this course initially was to give you a complete control over all the different technology which you are using on a daily basis. And we have the best of the best speakers. Like today's session is covered by Vivek Agarwal, who is an expert in Excel. He knows better Excel than me. He had a lot of practical knowledge on doing things in a much, much simpler and efficient manner. So if we can take the benefit of all these courses in this 5-day sprint, I think we'll learn at least 10 or 20 good things which we can implement into our practice. That's the whole goal. So this course, as I said, will cover all the basic thing which you are doing in an advanced manner, in an
efficient manner. It will also cover how you can clean and secure your computer data by none other than Bharat Saraogi, who is an expert on this. Then we are going to talk about automation, how we can automate our practice using Google. And we are going to have a speaker from Bangalore, Mr. Venugopal, who is going to show you how you can automate your entire Schedule 3 from tally straight to balance sheet. He will show a practical demonstration on that. And also on automating your GST process. Your entire GST filing process will be done through that. So that's the reason why we have named this entire course as Technology Every Professional Should Know. So this, you can, once you have attained all this, you will be confident to say that I know all this, I have worked on it, and I have practiced on this. We'll be recording this session, we'll be sharing this link, but then we'll share it later because we want you to interact. We want you to join. We want you to ask questions to the speaker and to be your best in understanding and take the best use of time. One more thing I wanted to share, we had created a feedback form by Sumit Behani, who has done a wonderful job. He will be putting up this feedback form on the chat, and we request you to please fill up this feedback form at any point of time. Please save it in one of your Word files. Like, please fill it up so that we can get the entire feel of how we can make things more better, how we can improvise on it, and with your suggestion, with your guidance, come up with more programs in days to come. So thank you again, once again, for joining with us, and enjoy learning, enjoy happy learning. And now I request Bharat Saraogi, co-chairman of IT committee, to please introduce our speaker of the day, Vivek Agarwal. Thank you, Sanjeev Bhaiya. Team DDPA, welcome you all. It's a pleasure to introduce Vivek Agarwal. CA Vivek Agarwal is a fellow chartered accountant and an associated company secretary. He has done diploma in information systems audit and forensic audit course as well. He's a partner with SK Agarwal and Company, and is heading the Ind AS and forensic along with audit and assurance. He is specialized in assurance, having practical knowledge of Ind AS implementation, and has successfully implemented Ind AS in paper manufacturing, edible oil, cement factory, and FMCG industries. He is a regular speaker on Ind AS IFC standard on auditing in various platforms like EIRC, IRC, ICSI, and DTPA. He is holding following offices. He is a special invitee in Accounting Standard Board of ICAI since 2019. He was a special invitee in Auditing and Assurance Boards Standard Board ICAI for 3 years, 2018-19. He is a group member in Drafting Forensic Accounting and Investigation Standard for ICAI. Is a senior VP of Association of Corporate Advisors. He is a convener of ACA Study Circle. He was an executive committee member of DTPA. He was a member of study group of East India, which is redrafting present AS in line with Ind AS for SME by Accounting Standard Board of ICAI. A life member of Bombay Chartered Accountant Society. Vivek has strong inclination for digitization and want to explore field of Excel and PowerPoint. I hereby welcome Vivek Agarwal. CA Vivek Agarwal, please. Vivek, over to you. Before you start, I just want to request you that since you know so many things, hundreds of things on advanced Excel, we are very pleased to give you this topic. But if you can give practical case studies on the day-to-day work of the practicing chartered accountant, how they can automate that. I know I always give you challenges and you always come out better and better on that. So if you can cover those areas in these 2 hours, that would be great. Thank you so much. Over to you, Vivek. Thanks a lot, Sanjeev Bhaiya. Thank you, team DTPA. It's always homecoming, Narendra Bhaiya, Shyam, everyone. Bharat Ji, Saraogi. And thank you, friends. And Sanjeev Ji has kept the ball rolling and given me the opportunity to play the opening batsman in this T20 of 5 days. And I'm really very happy and fortunate to get this opportunity. Friends, I am not an expert on Excel, as Sanjeev Bhaiya was saying. I hardly know 0.5% of Excel, because Excel in itself is an ocean. And I don't think that in my lifespan also, I'll be able to undergo or go through this ocean. But yes, one thing is for sure, that Excel is something, if we keep on practicing, it will make my life simple. And if your life don't become simple in this pandemic time, then what's the pleasure of being in practice?
friends, I would like to say that we all have been working on Excel since long. But why Excel? It helps us to automate. It helps us to use it as an infographic. Sanjeev ji keeps on saying this word, infographics. And it is really very helpful in infographics. So I'll ask a question, because when we are in audit field, it is said that in audit, the number of sample is going on increasing and the expectation of accuracy is there, where we have to be 100% accurate in our profession. Before moving to this, let me first have a small question to everyone. Friends, how many of us, I hope most of us are already using smartphone. And every now and then we, people like Shyam, Sanjeev ji, everyone, is after the Google News informing us the latest Android update or iOS update in our phone. And as soon as we know that we have the latest upgrade, we run for the updated mobile, or we are after the latest OS update, which is there in the market. So friends, before we start, let me first ask a simple question. What is the version of Excel which we are using in our day-to-day life? And please, it is for everyone's benefit that we answer to the question in the chat box. So my first question in today's deliberation is, please inform me the version of Excel which we are using. Ajit ji says Office 365. Anyone else having any answer? 2016, Ravi ji says. Amit, 365. Shyam bhai, 365 expected. और कोई सॉफ्टवेयर मैं 2013 मुकेश केदिया जी 2019 सौरभ बासु जी. तो फ्रेंड्स, इट्स माय हम्बल रिक्वेस्ट, 2013 सुजीत जी, इट्स माय हम्बल रिक्वेस्ट, लाइक वी गो फॉर द लेटेस्ट अपग्रेड और अपग्रेडेड मोबाइल. इफ यू आर यूजिंग अ 2013 वर्जन ऑफ एक्सेल, वी आर 8 इयर्स बैक. एंड व्हाट इज द नेगेटिव साइड ऑफ द लेटेस्ट सॉफ्टवेयर? I may be having a phone of, say, OnePlus or iPhone. If we are not able to use it 360 degree, that is, if we don't know all the features or we don't use all the features in day-to-day life, there is nothing. It is like something you are having but not using it. It is like I am hungry, but I have the food, I'm not eating it. So those who are using 2013 or 19 or 16 version, apart from Office 365, it's my humble request, please have a brainstorming with today's session and try and understand why Office 365. Please note, I am no one Microsoft seller, and I don't propagate or I don't market for Office 365. But seeing the benefits which are there in Office 365, let's discuss and understand that whether it is high time we upgrade our Office. We upgrade our Office software, or that is Microsoft software. So automation, infographics, and accuracy is the important question. And thereafter, we all have understood. Many of us are still using 2007 and 2010 also. So let's be clear. If we find that there is some benefit in Office 365, we will try and use Office 365 in today's deliberation. Apart from the practical aspect of using Excel, I'll also be touching on some of the top 10 tools which I use, like XLookup, FlashFill, Unique, Sort Unique, Stock, Geography, Waterfall Model, Funnel Chart, Pivot Table, Trim. The XLookup, FlashFill, They will make my life very little. They will automate my work. Vivek, on your internet, there is some connection issue on your internet. So if you can see how you can make it. I'll just check.
I hope now it will be perfect. This is great. Thank you. As I was saying, that top 10 tools is XLOOKUP FlashFill, which will help me in automating my work and making my work faster. Unique sort unit will give me more accuracy. Geography, waterfall, funnel chart, pivot table, and will help me in infographics part, which I was just discussing in my previous slide. And Trim will help me in data cleaning. So this is the three pillars on which today's deliberation will be based on. Apart from this, I'll obviously take you through the practical aspect of all this. So let's dive into it. First, let me understand with all of you, how many of you are using XLOOKUP? Please write in the chat box. It's very important to understand your audience. So those who are using Office 365 and others like those who are using 2013 and 16, they won't be getting the benefit of XLOOKUP. But those who are using Office 365, like Shyam, Amitji, Ajitji, how many of you are using? I tried to, but couldn't able to use Dharadji. Anyone else? Pawan Patodia ji, that's great. Anyone else? So when we talk about XLOOKUP, which are the other functions which XLOOKUP is actually helping us or replacing? XLOOKUP is replacing various functions. And mind you, this is most of the senior people are also here, I understand. So I'll try to make it a bit slow, and we'll be using both Hindi and English for my today's deliberation on XLOOKUP. So friends, those who are using XLOOKUP, let me first take a brief. XLOOKUP helps me to replace eight function, मतलब एक function मैं सीख गया तो आठ function मुझे नहीं सीखना पड़ेगा। ये एक simple सरल भाषा में बोला जाए तो आठ function को replace करता है। विवेक होता क्या XLOOKUP? Those who are using VLOOKUP or HLOOKUP, index match lookup, for them it will actually make life easy. विवेक मैं तो इसमें से VLOOKUP सुना हूँ या use किया हूँ, HLOOKUP कभी-कभी use करता था, बाकी मैंने कभी देखा नहीं। कोई बात नहीं, आज हम लोग पढ़ते हैं XLOOKUP का मतलब क्या है। XLOOKUP लुकअप वैल्यू, ये जो फंक्शन है उस फंक्शन को मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा हूं आपके लिए। लुकअप वैल्यू मतलब किसे खोजें हम, लुकअप वैल्यू क्या है, किससे लुकअप एरे कहां से खोजें हम, या आप चाहे या मैं ये स्लाइड एक्सेल शीट को शेयर भी कर दूंगा आप लोग के लिए, तो आप हेल्प ले सकते हैं। लुकअप वैल्यू किससे, लुकअप एरे कहां से, रिटर्न एरे आपको क्या चाहिए, मैच मोड बिल्कुल सही या उससे छोटा या उससे ऊपर नीचे, हम सबको एक्सप्लेन करेंगे। एंड उसके बाद सर्च मोड मतलब ऊपर से नीचे खोजे, नीचे से ऊपर खोजे, क्या खोजे, कहां से खोजे। तो ये हमारा फंक्शन है XLOOKUP। XLOOKUP when you type equals to XLOOKUP, this is available in Office 365 and Office 2021, I suppose. 365 में है तो 2021 का मुझे पता है उसमें है, बाकी कोई वर्जन में नहीं है। तो इसीलिए मैं बोलता हूँ 365 इम्पोर्टेंट है, क्योंकि एक फंक्शन अगर आठ फंक्शन को रिप्लेस करता है तो लाइफ सिंपल हो जाता है। विवेक तुमने बहुत बोल दिया इस XLOOKUP के बारे में, लगता है ऑफिस 365 छोड़ो, पहले XLOOKUP भी समझना पड़ेगा। फ्रेंड्स वापस से कोई भी फंक्शन हम लोग अगर करते हैं, अगर हम उसको डिकोड कर लेते हैं वहां क्या लिखा हुआ है, उसका मतलब क्या है, तो लाइफ वहीं पर सिंपल हो जाता है। लुकअप वैल्यू किससे, लुकअप अरे कहां से, रिटर्न अरे क्या चाहिए। विवेक या सॉरी टू इंटरप्ट अगेन, बट आई गेस एवरीवन इज लुकिंग एट योर पावर पॉइंट, नोबडी इज लुकिंग एट योर एक्सेल, सो इफ यू कैन जस्ट ओके सॉरी। I hope it's visible. Can you confirm? Go ahead. So we were discussing XLOOKUP, VLOOKUP, HLOOKUP, index, match,
लुकअप इंडेक्स मैच ये सब को रिप्लेस करता है. एंड एक्स लुकअप का मतलब क्या है? एक्स लुकअप मीन्स लुकअप वैल्यू किससे, लुकअप अरे कहाँ से, रिटर्न अरे क्या चाहिए, मैच मोड बिल्कुल सही है या उससे छोटा है या उससे ऊपर है, बिल्कुल सही या जो उससे छोटा है या जो उससे बड़ा है. एंड देन सर्च मोड, खोजो ऊपर से नीचे या खोजो नीचे से ऊपर. लेट मी टेक यू विद द डिफरेंस विद अदर डिस्कस्ड लुकअप्स. लाइक पहला एग्जांपल्स यहाँ पर कुछ नाम है, द्रविड, विराट, सचिन, गांगुली. कैटेगरी है टेलीविजन, क्लोथिंग, एक्सरसाइज, बाइक्स. इन्होंने इतना का सेल्स किया, करोड़ में है, इतने बड़े नाम है तो करोड़ में ही होना चाहिए. रेटिंग्स 75%, 22%, 22%, 56%. अब मैं सचिन को वी लुकअप किया. व्हेन यू सर्च फॉर सचिन एंड डू अ वी लुकअप, व्हाट यू फिल ओवर हियर, वी लुकअप G5, दैट इज सचिन को खोजिए. विवेक, आई थिंक योर स्क्रीन इज स्टक अप, इट इज स्टिल शोइंग एक्स लुकअप. सॉरी, आई थिंक I request the participants to please put up on chat so that Vivek gets to know about it. So somehow, somewhere the screen share is not moving, Vivek. So just see, right now we see only X lookup as screen. So how can X you lookup, how X whole lookup thing work again? Yeah, now we see how X lookup work. Yeah. My friends, a humble request, if there's some technical issue, I am not Sanjeev Bhaiya. Yeah, absolutely right. I request all the participants, if you see, like, because I was not available. As soon as I saw, I immediately realized that things are not working. Please inform on the chat to Vivek, and Vivek is good enough to immediately. Go ahead, Vivek. So our first example sense is that there are these names, David, Virat, Sachin, Ganguly. The category are television, clothing, accessories, bike. And this is the sales done by them, and this is the rating. When you go for VLOOKUP, what you do? VLOOKUP, lookup for G5. Where to look up? Look up for G5 from B to D. That is from B to D, and then you return this value. If I just write for you, VLOOKUP, look up for Sachin. Where to look up? Look up over here. Thereafter, give me the answer from column 3. After zero, you get 4,000. But there is a problem. I will explain you the problem and solution together. So when I go for X lookup, I'll go X lookup, lookup for Virat. Where to look up for Virat? In column B. Thereafter, give me the return array. That is column D. Thereafter, zero and enter. 3,700. Vivek, answer दोनों में same आया, तो difference क्या है? Difference ये है, if I go in D and insert a column, Sachin का answer 0 बन जाता है, मगर Virat का answer 3700 fix है. First benefit of X lookup over V lookup, that when you insert any column in between, when you insert any column in between, you will not have a issue. Number one. Number two, when you go to example 2, X lookup different columns. When you are doing V lookup, in my first example also, over here I had to mention, please go and give me the answer from column 3. Similarly, when I am doing getting this sales of 2017, 18 and 19, each time if you see the solution over here, each time I have to mention, give me answer from 3, 4 or 5. Each time I have to mention, give me answer from 3, 4 or 5. But when I am going for X lookup, please see, equals to X lookup, lookup for Anushka, comma, where to look up in B, comma, return array, DEF, enter, sorry, DEF, comma, 0. D2F,
Machido. Next book up. Anushka, comma. Comma. Enter. Over here, I just please. Over here, I didn't have to give the column number. If I just copy this, I'll freeze H4. If I just copy it, please see in my solution, I didn't have to give the column number because I'm selecting the specific column. In between, if you insert a column also, the answer will change in VLOOKUP, but answer remains the same in XLOOKUP. So number one benefit of XLOOKUP is, if you insert a column, XLOOKUP still works. Second, in XLOOKUP, you don't have to give the column number. You don't have to identify from which column the answer is required, because in the return array, you are specifically selecting a column. In our third example, I wanted to get the rating of people who have done a sales of 4,500. When I went to VLOOKUP, I didn't got the answer. So let me see if XLOOKUP works over here. Look up for 4,500 in column B, return array is E, comma. If not found, 0, comma. Match mode, exact match or next match. I'll go for next match, comma. Search from first to last or last to first. I'll again go for first to last, enter. See, I said over here, -1, that is lower than that. So when I give 4,500, lower to 4,500 was 4,390, accessories by Sachin with 22%. Now, if I change this to 4,090, next lower is 4,300. So over here, I got 82%. In XLOOKUP, you have the additional benefit of exact match, less than that, higher than that. Second, you have one more benefit of moving from top to down, top to bottom, bottom to top. Let me just give you a last example, then we'll move out of XLOOKUP. Now see, over here I have a name, Alia. Alia is repeated over here twice. Control C, Control V. If I have to take sales, XLOOKUP, look up for Alia, where to look up in the B column, give the return of sales, comma, if not found, 0, comma, exact match or next smaller, exact match. But I also wanted this from bottom to top. I'll put over here my exact match, then search mode, last to first. So when I go from bottom over here, Kajal, Anushka, Karishma, Kangana, Alia. So 7977, because I went from bottom to top. And if I give only one, it will search from top. It will come from here. It will search Alia over here and give 6429. So we have learned that XLOOKUP replaces VLOOKUP, HLOOKUP index and various function. XLOOKUP helps me in over VLOOKUP. If anything is inserted in XLOOKUP, it will not be affected. XLOOKUP, you don't have to give the column reference. XLOOKUP can search from bottom to top and top to bottom. So that was all for XLOOKUP. You have any questions, please? All the questions are welcome. Search mode drop-down, Madhuri ji, you will get after giving the exact match when you insert column, comma,
In that, you will be asked whether you want to go from top to bottom or bottom to top. I think I have explained top to bottom and bottom to top, Khala Patel ji. Yes, thanks a lot. It will be important in various aspects. That is called advanced filling. Kindly confirm that you are able to see. Kindly confirm that you are able to see my slide with advanced filling. That is sheet number 2 of the workbook, advanced filling and flash fill. Thanks, Lakshmi ji, Kanaiya ji, Ravi ji. So friends, we have various filters in Excel. I get 2, 1, 3. क्या मिलेगा मुझे? एक के बाद क्या आएगा? If I drop down over here, what will I get? 2. But I'm getting only 1. Friends, this is an important point. After 1, I'm still getting 1. What you all are getting, kindly check in the system. Okay, I'll just zoom in. Radha ji, I'll come to bottom to top concept again. So from 1, when I'm dropping from here, I'm getting 1 again. But I don't want 1, I want 2 or 3 or 4 or 5. If you are using a laptop or desktop, kindly see what you get after 1. Whether you are getting 2, 3, 4, 5 or 1 ke baad 1 hi mil raha hai mujhe. Jab main drop down karta hu. Perfect, Prakash ji. When you drop down with control, then you will get the next number. That is the exception. 1 ke baad logo ko 1 hi chahiye hota hai. Isliye inbuilt hai 1 ke baad 1 milega. Magar jab hum control daba ke drop down karenge, to mujhe 1 ke baad 2, 3, 4, 5, 6 milega. Similarly, agar main 100 likhta hu, iske baad kya milega? Kindly mute yourself if you don't have a question. Thank you. Similarly, after 100, if you're starting something from 100, then if you want 101, 102, 103, 104, kindly press control button and then drop down. Then drag down. You will get 101, 2, 3, 4, 5. So we have learned the power of control over here. Now, जब हम मंडे के बाद ट्यूजडे वेडनेसडे थर्सडे फ्राइडे सैटरडे संडे लिखते हैं, मगर मालूम हुआ अभी लॉकडाउन के समय में वी आर वर्किंग ओनली 5 डेज अ वीक एंड आफ्टर फ्राइडे आई वांट अगेन मंडे ट्यूजडे. सो व्हाट विल आई डू? आफ्टर मंडे इफ आई ड्रॉप डाउन आई विल ओनली गेट Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. मगर हमको Saturday, Sunday नहीं चाहिए. So in this series, please go down and check out. In the series, please go down and check out fill weekdays only. तो देखिए Friday के बाद Monday, Tuesday वापस आ गया. Saturday, Sunday यहाँ नहीं दिखाया. अगर हमको इस series में खाली format copy करना है, it will only copy the format. If I have to fill without formatting, then I'll take fill without formatting. Matlab advanced filter mein, there's a small drop down over here, a small icon over here. I'll just zoom in for you all.
There is a small drop down over here जिसको autofill option बोलते हैं. There is a option to copy cells, fill series, fill formatting only, fill without formatting, fill days, fill with days, flash fill. So kindly use this function. It is very helpful in when you are doing any work in Excel and you have to fill say attendance sheet of the articles from Monday to Friday only. Next is an important function which is called flash fill. There is this name. In this name, I only want the first name, Sachin. I get the name of Sunil, Kapil, Yuvraj, Saurav, Rahul, Anil, Virat, and Rohit. Suppose I want over here Sachin in caps. Suppose I want over here S. Tendulkar. Control E, flash fill. Or I want to give more respect, Mr. Sachin Tendulkar. हमारे पास लंबे लिस्ट रहते हैं. हम एसोसिएशन का काम करते हैं, स्टडी सर्कल का बहुत काम करते हैं, तो उसमें हमको क्लियर करना पड़ता है. दिस इज वेरी हेल्पफुल फंक्शन. दिस इज वेरी हेल्पफुल फंक्शन एंड दिस इज कमिंग फ्रॉम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इनबिल्ट इन योर सिस्टम. एंड लेट मी क्लैरिफाई ओवर हियर, ये ऑप्शन ऑफिस 365 को छोड़ के दिस इज ऑल्सो अवेलेबल इन एक्सेल 2013 ऑनवर्ड्स. मतलब 8 साल से ये फंक्शन हमारे सिस्टम में बैठा था, हमें मालूम नहीं था. दिस फंक्शन इज ऑलरेडी देयर इन माय सिस्टम सिंस लास्ट 8 years. सो आई हैव टू जस्ट टेक नेम सचिन, आई हैव टू टेक द नेम तेंदुलकर. ये कैसे हो रहा है? यस कन्हैया जी, आई विल बी शेयरिंग दिस फाइल विद यू. Yeah, when you are dropping down, Madhuri ji, your cursor has to be there. If you remove the cursor, it will not come back. Dhara ji, flash fill yahi hai jo main abhi bata raha hun. Iske liye please note down CTRL plus E. Control E is the function. Main abhi jo bhi kiya, maine kya kiya, maine yahan Sachin likha, fir control E press kiya, pehla naam aa gaya. Maine yahan Tendulkar likha, फिर कंट्रोल ई प्रेस किया, सब नाम आ गया. मैंने यहाँ क्या लिखा, सचिन एट द रेट dtpa.org, कंट्रोल ई. सुनील एट द रेट dtpa, कपिल एट द रेट dtpa, युवराज एट द रेट dtpa, अपने आप आ गया. या फिर मुझे खाली फर्स्ट इनिशियल चाहिए, एस टी, कंट्रोल ई, एस टी आ गया. Similarly, I want last name first. Tendulkar, control E, Sachin, control E. या फिर मुझे खाली अपर केस चाहिए, SACHIN, Tendulkar. I am just taking a small sample size. This can be in 8 lakh, 10 lakh rows also. सचिन तेंदुलकर सब कैप्स में आ गया. इफ आई वांट ओनली इनिशियल एस टी कंट्रोल ई, ऑल द इनिशियल्स आर देयर. इफ आई वांट दिस इन प्रॉपर केस, मतलब पहला लेटर कैपिटल सचिन तेंदुलकर, या फिर मुझे इसमें से खाली नाम चाहिए सचिन तेंदुलकर. When you visit to various clients for audit in a big corporate house, they have a system of email convention. जहाँ पे email उनके नाम से ही start होता है. I'll just pull this. Whether this was helpful, friends? Something which is known as flash fill. Diksha ji, Anusha ji, yes. विवेक, तुमने तो फ्लैश फिल बता दिया, इसका मुझे फायदा बताओ. फायदा यह है, मेरे पास ये जीएसटी का नंबर है, मैं उसमें से पैन कार्ड का नंबर निकालना चाहता हूँ. कैसे निकालूंगा? मुझे पैन जीएसटी का नेमिंग कन्वेंशन मालूम है, मैंने कॉपी किया कंट्रोल वी कंट्रोल ई, सब जीएसटी के नंबर से पैन कार्ड नंबर निकल गया. और मेरे पास पैन कार्ड नंबर अलग से है, मैं यहाँ देखूंगा दिस equals to this, to
कोई भी पैन कार्ड नंबर गलत नहीं है, सब ट्रू है. तो फ्रॉम जीएसटी नंबर आई एम टेकिंग आउट द पैन कार्ड नंबर विद इन सेकंड फ्रॉम फ्लैश फिल एंड देन मैचिंग इट विद द पैन कार्ड नंबर. विवेक ये कहां यूज़फुल होता है? जीएसटी ऑडिट में तो होता है, बैंक ऑडिट भी करने जब जाते हैं आप, कस्टमर का मास्टर लीजिए, उनका जीएसटी नंबर लीजिए, पैन कार्ड नंबर लीजिए, उसमें से ये हेल्पफुल होता है, उसमें से हमें मालूम पड़ेगा. विवेक और कुछ बताओ तो. मैं देख रहा हूँ उसको चौथा लेटर है सी. चौथा लेटर क्या डिनोट करता है पैन कार्ड में? वी हैव टू ओनली डू मनीष जी कंट्रोल ई. फ्लैश फिल का ऑप्शन भी ऊपर में, आप फ्लैश फिल अगर लेना चाहते हो तो ऊपर से ले सकते हो. See where my cursor is in your home tab. मेरा office 365 है, उसमें home tab में एकदम right में जो summation वाला option है उसके नीचे में there is an option called down, right, up, left and the last option is flash fill. The shortcut for flash fill is control E. मैं जाके वहां जब खड़ा होता हूँ तो मुझे उसका shortcut बताता है. उसका shortcut जो है वो कंट्रोल ई है. फोर्थ कैन वी यू आल्सो वेरीफाई इफ द पैन इज करेक्ट, दैट इज फर्स्ट फाइव आर अल्फाबेट्स देन फोर नंबर्स. यस वी कैन डू दैट. अभी हम जो बता रहे थे कि फोर्थ डिजिट सी है, कंट्रोल ई किया तो मुझे मालूम पड़ गया ये कंपनी है, ये एफ है, फर्म है, कितने कंपनी है, कितने फर्म है, एफ एफ एफ. तो PPP ये इंडिविजुअल्स है, पर्सनल फाइल्स है. तो इससे मुझे TDS का रेट करेक्ट लगा कि नहीं लगा उस इंडिविजुअल फाइल में 194C में, वो आप इससे चेक कर सकते हो, वो आप इससे चेक कर सकते हो. सो फ्लैश फिल विवेक ये तुमने तो बताया, अच्छा बताया, मगर और कुछ? और कुछ मेरे पास एक डेटा है, ये डेटा है मोबाइल नंबर का, ये डेटा है मोबाइल नंबर का. जब कॉस्ट में सपोज हम स्टार मार्क में जाते हैं, वेबसाइट में जाते हैं, वहां हमारा नंबर वो टाइप करता है तो क्या सोचता है हमें मालूम नहीं पड़ता. वो नंबर बहुत अच्छे तरीके से टाइप करता है, कहीं कहीं तो ऐसा भी टाइप करता है ओपन ब्रैकेट 98206 क्लोज ब्रैकेट 10140. नंबर ट्राई मत करिएगा, किसी का नहीं है, मेरा तो है नहीं, किसी का नहीं है. तो विवेक इसको क्या करें, इसको मैंने पहला नंबर को क्लीन किया और मैंने फ्लैश फिल कर दिया. सपोज हमारे स्टडी सर्कल एसोसिएशन में नंबर इसी तरह से मिलते हैं हमें डेटाबेस में, उसे क्लीन करने में मैं बैठा रहता हूँ, टाइप स्केप स्केप स्पेस गायब करो. मैंने उसको एक सेकंड में एक झटके में क्लीन कर दिया. मेक सेंस? तो फ्लैश फिल जस्ट फॉर योर इंफॉर्मेशन इज नॉट देयर इन ऑफिस 365 ओनली बट इन ऑल द वर्जन्स of Excel from 2013 onwards. 2013 के बाद जितने भी Excel के options है सब में flash fill है. इसे यहीं पर रोकते हैं. repeat कीजिए ना please. sure. flash fill एक function है जो artificial intelligence से सीखता है. क्या सीखता है वो? जैसे कि यहाँ पर मेरे पास कुछ नाम है, ये मेरे database में कहीं पर भी नाम हो सकते हैं या कोई भी data हो सकता है. तो मुझे देखना है सचिन तेंदुलकर का जो नाम है इसमें से मुझे कुछ भी मैं पहला अगर चीज लिखता हूँ जैसे सचिन लिखा तो उसको मालूम पड़ गया कि मैं इस दो लेटर वर्ड में से पहला लेटर वर्ड खोजना चाहता हूँ. तो मैंने जैसे ही सचिन लिखा कंट्रोल ई प्रेस किया, सुनील कपिल युवराज सौरभ राहुल अनिल विराट रोहित अपने आप आ गया. मतलब ये ट्रेंड सेट करता है, आप पहला में जो किए लास्ट में भी वो करेगा. सपोज मैंने यहाँ बोला मुझे कैपिटल में सचिन चाहिए तो वो बाकी सबको कैपिटल में ले आया. मैंने उसको बोला कैपिटल छोड़ो मुझे इनिशियल्स चाहिए एस टी कंट्रोल ई. विवेक ये तो फ्लैश फिल हो गया जो तुमने समझा दिया. अब बताओ हम लोग क्या करेंगे. हम लोग के पास जीएसटी का नंबर और पैन कार्ड का नंबर है. फ्रॉम जीएसटी नंबर आई विल गो एंड पिक अप द पैन कार्ड डिजिट्स एंड पुट इट ओवर हियर. Once I put the first number, उसको मालूम पड़ गया इसमें से कि the person is asking me
to take the third alphabet from this, that is A, and end it at B. That is 1Z3 के पहले तक जितने numbers हैं वो चाहता है उसमें से. तो मैं पहला लिया, control E किया, सब में से मुझे वही निकाल के वो दे दिया. फिर मेरे पास पैन कार्ड नंबर था SEC का, मैं जाके चेक करता हूँ कि पैन कार्ड नंबर इज इक्वल टू दी पैन कार्ड नंबर डिराइव बाय मी, वो बोलता टू. तो मतलब जितने भी जेस्टिन के नंबर है वो उसी के नंबर है जिसके वो पैन कार्ड नंबर है. एक क्लैरिटी यहाँ से आ गई. फिर मैं देखता हूँ TDS मुझे काटना था क्लाइंट को, तो TDS सही रेट पे काटा कि नहीं. मुझे मालूम है फोर्थ अल्फाबेट जो होता है, फोर्थ अल्फाबेट जो होता है वो क्या होता है, SEC होती है, SEC का टाइप होता है. तो मैंने फोर्थ अल्फाबेट लिया, कंट्रोल ई किया, तो वहां पर कंपनी, जहां तक कंपनी मिल गया, जहां फर्म है वहां एफ मिल गया, जहां इंडिविजुअल वहां पर्सनल मिल गया. इससे क्या हुआ, TDS का रेट इंडिविजुअल का और कंपनी का कहीं कहीं डिफरेंस रहता है, तो वो हेल्पफुल मिल गया मुझे, वो सही है कि नहीं. फिर विवेक और क्या होता है, और क्या होता है हमारे यहाँ, मैं यहाँ पर 19 लिखा, मतलब वेस्ट बंगाल का GST कोड था, मैं एंटर किया, कंट्रोल ई किया, तो पहला दो डिजिट आ गया, तो मुझे मालूम पड़ गया वो GST कोड कहाँ का है, किस स्टेट का है. मुझे मालूम पड़ गया वो GST कोड कहाँ का है, किस स्टेट का है. एंड उस GST कोड से मैं उसका स्टेट डिफाइन करके ये देख सकता हूँ कि अगर 19 है तो वहां CGST SGST लगेगा, और 19 को छोड़ के कुछ भी है वहां IGST लगेगा, CGST IGST लगेगा. तो आई थिंक फ्लैश फिल मेरे जिंदगी में बहुत हेल्पफुल है, तो आप उसको यूज करने का कोशिश कर सकते हैं. फिर मैंने ये डेटा क्लीनिंग आपको बताया था. एक और यहाँ पर ये है फंक्शन है, यहाँ पर मेरे पास नाम है, इस नाम में क्या है, पहले भी स्पेस है, बीच में भी स्पेस है, बाद में बिग लेटर है, स्मॉल लेटर है, तो मुझे इसको परफेक्ट बनाना है. कैसे बनाऊंगा, एक छोटा सा फंक्शन मैं यूज करूंगा जिसको बोलते हैं ट्रिम. ट्रिम क्या करता है, कोई भी सेंटेंस हो, वर्ड हो, कुछ भी हो, अगर मल्टीपल स्पेस है उसके बीच में, दो वर्ड्स के बीच में एक स्पेस कर देता है. तो मैंने ट्रिम A2 लिखा, राजेश शर्मा आ गया, फिर ड्रॉप डाउन किया, परफेक्ट हो गया. फिर मैंने इसको क्या किया, मैंने फ्लैश फिल यूज किया, राजेश शर्मा, कंट्रोल ई किया, मेरे पास कुछ नाम थे, उनके बीच में बहुत सारे स्पेस थे, मैंने एक फॉर्मूला यहाँ यूज किया था जिसको बोला था ट्रिम. ट्रिम से क्या होता है, अगर दो तीन स्पेस है बीच में तो उसको सिंगल स्पेस बना देता है. सो राजेश शर्मा के बीच में एक स्पेस छोड़ के उसने वर्ड्स को टान लिया. फिर कहीं कहीं पर कैपिटल था, कहीं पर स्मॉल था, मैंने एक फॉर्मूला यूज किया प्रॉपर. उस प्रॉपर फंक्शन से मेरा डेटा जो अजीब और गरीब था एक कॉलम में, सी में परफेक्ट हो गया जिस तरह से मुझे यूज करना है. अमित जी का जो क्वेश्चन है उसमें वापस आते हैं कि चौथा और पांचवा भी सी हुआ तो क्या करेंगे. तो अब जैसे मैंने यहाँ पर देखा कि चौथा और पांचवा सी नहीं था, सपोज ऊपर वाले में सी है, नीचे वाले में नहीं है, तो यहाँ पर आके यूज करिए, यहाँ पर आप सी टाइप करिए और फिर कंट्रोल ही करिए, या फिर सब में सी है तो कुछ मत करिए, चल जाइए कोई भी एक एफ वाले के पास, वहां पर आइए, यहाँ पर एफ ऊपर में भी नीचे में भी है. तो मुझे दो एग्जांपल देना पड़ेगा, यहाँ पर कंट्रोल सी, कंट्रोल वी, और यहाँ पर एफ दो बार है तो मैं यहाँ पर आके सी भी लिख दूंगा, फिर कंट्रोल ई करूंगा. आई थिंक आई एम एबल टू आंसर द क्वेश्चन. अमित कंफर्म करना, यस आपका डाउट अब क्लियर हो गया हो, परफेक्ट परफेक्ट. फ्रेंड्स आई वुड जस्ट लाइक टू इन्फॉर्म दैट इन टूडेज सेशन
आई विल एक्सप्लेन यू हाउ टू डू फिश, मतलब कॉन्सेप्ट में आपको समझाऊंगा, फिश आपको पकड़ना है, समझ के उसको यूज आपको करना है। तो मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट बताया फ्लैश फिल, तो फ्लैश फिल के कॉन्सेप्ट को समझने के बाद आपको मालूम पड़ गया कि भैया ये फ्लैश फिल मुझे कैसे यूज करना है। तो अभी तक किसी को कोई क्वेरी है? पवन जी, मुकेश जी, राधा जी, अमित जी, तो अभी तक हम लोगों ने क्या समझा है? हम लोग ने फ्लैश फिल समझा है, हम लोग ने एडवांस फिल्टर समझा था, और हम लोगों ने एक्स लुकअप बोल के एक इम्पोर्टेंट सेशन अभी तक किया है। जो एक्स लुकअप है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो किसी का कोई क्वेरी नहीं है? हाँ, तो अब किसी का कोई क्वेरी था एक्स लुकअप में टॉप टू बॉटम एंड बॉटम टू टॉप में? नहीं है, आई थिंक वो धारा जी का ही क्वेरी था शायद। Whether the concept is clear or should I repeat top to bottom wala? Clear? Yeah, Pawan ji, main network apna theek kar raha hu. I hope now it is clear. Pratik ji, X lookup वापस से। Pratik ji, मैं अपना फाइल आपको दे दूंगा, मैं एक बार खाली इसको दिखा देता हूँ। Screen, this, don't say. एक्स लुकअप होता क्या है? एक्स लुकअप ये सब लुकअप्स को के बदले में अभी काम करता है। कैसे काम करता है एक्स लुकअप? प्लीज कंफर्म करिएगा, मैं जो हिंदी में एक्स लुकअप का मतलब लिखा है वो आपको दिखाई दे रहा है आपके स्क्रीन पे? थैंक यू। तो एक्स लुकअप क्या है? एक्स लुकअप लुकअप करता है क्या, जिसको लुकअप करता है लुकअप वैल्यू को लुकअप करता है। लुकअप वैल्यू क्या होता है? किससे, माने क्या चीज से आपको पुल करना है, क्या अल्फाबेट से पुल करना है, क्या नंबर से पुल अप करना है। लुकअप एरे कहाँ जाके खोजना है उसको, किसको खोजना है, कहाँ जाके खोजना है। रिटर्न एरे खोज के आपको क्या चाहिए बताइए। मैच मोड बिल्कुल सही, एग्जैक्ट मैच चाहिए, नहीं उससे थोड़ा नीचे चाहिए, उससे ऊपर चाहिए। सर्च मोड कहाँ खोजे, ऊपर से नीचे खोजे कि नीचे से ऊपर खोजे। इन सभी को एक्सप्लेन करने के लिए मैंने आपको एक एग्जांपल दिखाया था। ये एग्जांपल में अगर आप देखोगे, आलिया दो बार आ रही है, यहाँ पर मैंने एक्स लुकअप टाइप किया, क्या खोजना है आलिया, किससे, किसे, कहाँ से, बी कॉलम जाके आलिया को खोजना है। क्या आपको चाहिए, सर्च क्या करके देना है मुझे, क्या खोज के देना है, सेल्स खोज के देना है, बहुत अच्छी बात है। अगर नहीं मिले तो क्या करना है, जीरो दे दीजिएगा, बहुत अच्छी बात। आपको एग्जैक्ट मैच चाहिए, ये नाम है, नाम हमेशा एग्जैक्ट मैच होता है, तो मैंने बोला एग्जैक्ट मैच चाहिए मुझे। फिर कहाँ से खोजना है, नीचे से ऊपर कि ऊपर से नीचे, सर्च लास्ट टू फर्स्ट, एंटर। अगर मैं देखूं यहाँ पर, मैं नीचे से खोजना चालू करूँ, आलिया पहली बार यहाँ आता है और 7975 मुझे मिल गया, और ऊपर में आलिया यहाँ भी था मगर वो नीचे से मुझे खोज के दिया। अगर मुझे उसे ऊपर से नीचे खोजने बोलना है तो मैं -1 हटा दूंगा। अब ये क्या हुआ, ऊपर से नीचे आया, आलिया पहले मैं यहाँ दिखाई थी, इसका सेल्स है 6364, सो 6364 मुझे मिल गया। फ्लैश फिल इज अवेलेबल इन ऑफिस 2013 वर्जन ऑनवर्ड्स। एक्स लुकअप दोनों वैल्यू आलिया का, यस
मैं उसमें जाने वाला था, यहीं पर आपको दिखा देता हूं। इक्वल्स टू फिल्टर आलिया, फिल्टर अरे आलिया जीरो, सॉरी आपका फिल्टर वाला ऑप्शन में बताता हूँ, उसके पहले मैं आपको दो छोटा वर्जन बताऊंगा। एक है इसमें अगर मुझे यूनिक वैल्यू निकालना है, कौन सा कितना बार यूनिक है तो कैसे निकालेंगे अपन? माधुरी जी, मैंने आपको बोला ऑफिस 2016, ऑफिस 2016 और एक्सेल, ये आपका माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2016 दोनों अलग है, एमएस ऑफिस 365 एंड एक्सेल 2016 अलग है। अगर 2016 में फ्लैश फिल नहीं हो रहा है तो मैं आपको आफ्टर क्लास बता दूंगा कैसे उसको एक्टिवेट करना है। एक्स लुकअप नहीं होगा, एक्स लुकअप खाली ऑफिस 365 में होगा। फ्रेंड्स, आपको मुझे बताना है कि यहाँ पर सपोज मैं इसको और आपको एग्जाम्पल को ठीक करने के लिए ऐश्वर्या को भी दो बार ले लेता हूँ, सॉरी ऐश्वर्या को भी दो बार ले लेता हूँ, तीन बार ले लेता हूँ। अब मुझे मालूम करना है यहाँ पर टोटल में कितने यूनिक आइटम है, आप कैसे निकालोगे? पहले हम उसके लिए पिवट टेबल में जाते थे या फिर हम फिल्टर करके निकालते थे, या अभी आप कैसे निकालोगे? हाउ विल यू टेक आउट द यूनिक नेम इन दिस लिस्ट? हाउ विल यू टेक आउट द यूनिक नेम इन दैट लिस्ट? एनीवन? चलिए, यूनिक निकालने के लिए ऑफिस 365 में अलग से एक नया फंक्शन आया है जिसका नाम है यूनिक। यूनिक को मैंने टाइप किया और ले लिया इंटर। यहाँ पर टोटल में 11 काउंट थी, यहाँ पर यूनिक में 8 काउंट है। ऊपर में टोटल में 11 काउंट थी, यूनिक उसमें 8 नाम होंगे। तो दोस्तों, मैंने एक फंक्शन यहाँ यूज किया जिसका नाम है यूनिक। यूनिक करके मुझे जो टेबल को से यूनिक आइटम निकालना था मैंने निकाल दिया। विवेक, ये निकाला तो ठीक, मगर इसमें और कुछ हो सकता है? हाँ हो सकता है। क्या हो सकता है? मैं इसमें एक और फंक्शन लगाऊंगा जिसको बोलूंगा सॉर्ट, फिर यूनिक, सॉर्ट फिर यूनिक इसी को। अब उसने यूनिक तो निकाला, उसको सॉर्ट करके निकाला, उसने यूनिक तो निकाला, उसको सॉर्ट करके निकाला। पहले हम जाते थे यहाँ पर नेम में डुप्लीकेट को डिलीट करने बोलते थे, मैं जब डिलीट होता था तो वो आइटम गायब हो जाता, सॉरी वो आइटम गायब हो जाता था, मगर अब हमको आइटम गायब नहीं करना पड़ेगा। एक फंक्शन है यूनिक, उस यूनिक फंक्शन को आपको यूज करने से मिल जाएगा, आपको यूनिक आइटम मिल जाएगा। एंड फिर यूनिक के साथ एक और फंक्शन है सॉर्ट, सॉर्ट यूनिक, सॉर्ट यूनिक। ये दोनों फंक्शन को मिलाने से, ये दोनों फंक्शन को मिलाने से आपको यूनिक आइटम भी निकाल के मिलेगा एंड उसको आप सॉर्ट भी कर पाएंगे। आई होप आई वॉज क्लियर टिल नाउ। नेक्स्ट आई विल मूव टू समथिंग डिफरेंट एंड समथिंग विच इज वेरी क्लोज टू मी। Flash fill is there in all the version of Excel from 2013 onwards. MS Excel 2013 के बाद से सब में flash fill है। अब हम एक दूसरे चीज में जा रहे हैं। How many of you have a interest या दिन भर में आप जाके money control खोलते हो? कितने जन है जो सुबह से शाम जाके money control खोलते हो कि मेरा स्क्रिप्ट का दाम क्या चल रहा है मुझे मालूम पड़ जाए? उसके लिए मनी कंट्रोल से अच्छा मैं अभी ऑफिस 365 यूज करता हूँ। यहाँ पर कुछ नाम है, दिस आर द नेम्स और दिस आर द स्क्रिप्ट का जो यूनिक कोड होता है वो है, दिस आर द यूनिक कोड ऑफ द स्क्रिप्ट।
मैं क्या किया, मैंने इस यूनिक कोड को लिया, यहाँ कॉपी पेस्ट कर दिया। करने के बाद विवेक क्या करोगे, ध्यान दीजिएगा प्लीज, मैं ऊपर में जाऊंगा इंसर्ट में, मैं ऊपर में गया अपने मेन्यू बार में, वहां पर डेटा बोल के एक ऑप्शन आता है, उस डेटा में मैंने क्लिक किया, उस डेटा में एक स्टॉक बोल के ऑप्शन आता है। मैं बोला भैया ये जो वर्ड्स लिखे हैं ना, एक्सिस बैंक, टीसीएस, मारुति, ये सबको स्टॉक में कन्वर्ट कर दो, मतलब इनको शेयर मार्केट से बीएससी, एनएससी जो भी हो वहां से जाकर लिंक कर दो आप। तो मैंने वहां क्लिक किया, जैसे ही मैंने इसको क्लिक किया, ये समझ गया कि मुझे शेयर मार्केट से डेटा पुल करना है, मुझे शेयर्स का डेटा को पुल करना है, तो ये क्या करेगा, ये इसको लेके इंटरनेट से कलेक्ट कर देगा, इंटरनेट से पुल कर देगा, इंटरनेट से लिंक कर देगा। लिंक करने के बाद इसको छोटा कर दिया जाए, आफ्टर लिंकिंग इट विद द शेयर्स, मैं क्या करूंगा, मैं यहाँ जाऊंगा, अदानी पोर्ट लिंक नहीं हुआ क्योंकि उसका स्क्रिप्ट उसको मैच नहीं हुआ, मारुति सुजुकी का भी स्क्रिप्ट मैच नहीं हुआ, एससीएल के स्क्रिप्ट का नाम कुछ और था, आई जस्ट डिलीट अनवांटेड लाइन आइटम, इंश्योरेंस पूरा नहीं हुआ, टाटा मोटर्स का स्क्रिप्ट का नाम मैंने गलत लिया, इतने नाम लिंक हो गए। मैं यहाँ जाता हूँ, बोलता बता भाई हमको इसका 52 वीक हाई क्या चल रहा है, मैं जाके बोलता हूँ बता मेरा 52 वीक हाई क्या है, वो उसका 52 वीक हाई पुल कर दिया, बहुत अच्छी बात है। मैं जाके बोला भैया एक बता तो अभी इसका, अभी प्राइस क्या चल रहा है, ये इसका आज का प्राइस मुझे बता दिया, प्लीज नोट करते जाइएगा सर। मैं यहाँ पर जाके बोला भैया इसका बता तो किस इंडस्ट्री में है ये, किस इंडस्ट्री में है ये, इससे इंडस्ट्री पुल कर दिया। मैं इसको जाके बोला एक काम कर बता इसका चेंज कितना हुआ कल से, इसका चेंज बता दिया, बता तो ये कितना परसेंट चेंज हुआ। विवेक क्या बात है, ये तो चेंज अच्छा दिखा रहा है सर, इसलिए अच्छा दिखा रहा है क्योंकि मैंने 52 वीक हाई लिया। टाइटन में विवेक डॉलर क्यों दिखा रहा है, क्योंकि ये एनएससी नहीं लिया, न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज से पुल किया, एनवाईएस से पुल किया है, टाइटन इंटरनेशनल इंक को न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज से पुल किया, इसलिए डॉलर यहाँ दिखा रहा है, ये तो अदरवाइज सब रुपीस में है। देन ये दिखा रहा है कितना परसेंट पुल किया, ये हाई है आज, कितना परसेंट चेंज हुआ। फिर मैंने बोला एक चीज बताओ हमको विवेक, यहाँ पर एम्प्लॉयज कितने हैं, जो भी डेटा ये एक्सचेंज को सबमिट किया हुआ है सब कुछ यहाँ पर पुल हो जाएगा, क्या फायदा है इससे, पी रेशियो का जो भी प्राइस पुल करके वो मल्टीप्लाई करके मेरा पोर्टफोलियो का वैल्यू बता देगा, मुझे मनी कंट्रोल में नहीं जाना पड़ेगा। अगर स्टॉक ऑप्शन नहीं है धारा जी तो आपका ऑफिस 365 नहीं है, ऐसा ही ऐसे होती है, धंधा पड़ता हूँ इंटरनेट थोड़ा सा फिर वापस प्रॉब्लम। अरे बॉस लाइन इज नॉट वर्किंग टुडे, I hope it's better now. One second, I'll just
change it to my mobile internet for better connectivity. या सॉरी फॉर बॉदरिंग. आप सभी को ये समझ में आया मैंने जो स्टॉक वाला अभी दिखाया था whether to pull from NSC or BSC? No, it only takes the script. स्क्रिप्ट लेके वो पुल करता है स्टॉक. तो यहाँ पर कोई और ऑप्शन नहीं दिया हुआ है कि कहाँ से पुल करना है. दिस इज अ न्यू फंक्शन स्टार्टेड इन Office 365 and they are still in the development stage, but it seems to be very helpful for me. And एक पिछले क्वेश्चन आया था, I think ISN का नहीं, ISN यहाँ पर नहीं है. यहाँ पर टिक का सिंबल है, वॉल्यूम है, किस साल इनकॉर्पोरेट हुआ था, शेयर्स आउटस्टैंडिंग, प्राइस, प्रीवियस क्लोज, PE, ओपन, ऑफिशियल नेम, नेम, मार्केट कैप, लो, तो हाई, ये सब डिटेल्स देते हैं जो कि रेडली अवेलेबल होते हैं. इसमें आपको बीटा मिलता है, तो किसी इंडस्ट्री से आप बीटा का एवरेज निकाल रहे हो अपनी शेयर वैल्यू तो दे सकता है. व्हेन यू ओपन द फाइल इट विल नॉट बी अपडेटेड ऑटोमेटिकली, यू हैव टू अपडेट इट. आप जो फाइल खोलोगे उस समय का वो प्राइस लेगा. सो फ्रेंड्स आफ्टर दिस लेट्स मूव टू समथिंग एल्स. विवेक कुछ और इस तरह का हो. एक ज्योग्राफी पुल के भी ऑप्शन है, जैसे अभी हम लोग शेयर्स का स्टॉक मार्केट का स्टडी कर रहे थे, वैसे एक ज्योग्राफी पुल के भी ऑप्शन है. अगेन आप डेटा में जाओगे, वहां ज्योग्राफी में क्लिक करोगे. काइंडली कंफर्म माय स्क्रीन इज विजिबल टू ऑल. चैट बॉक्स. थैंक यू अमित. सो नाउ इट इज ट्राइंग टू लिंक इट टू द डेटा. तो ज्योग्राफी में लिंक हो गया. अब क्या होगा विवेक, मैं इसको सिलेक्ट करता हूं, मैं जाता हूं, बताइए तो वहां पर एरिया कितना है, या फिर बताइए वहां पर करेंसी कोड क्या है, या फिर मुझे इलेक्ट्रिक पावर कंजम्पशन क्या है वहां पर, मैंने जो जो बर्थ रेट क्या है, जीडीपी क्या है, इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट क्या है, लार्जेस्ट सिटी कौन सा है, लाइफ एक्सपेक्टेंसी क्या है, मार्केट कैप ऑफ लिस्टेड कंपनीज क्या है, मिनिमम वेज क्या है, नेम क्या है, नेशनल एंथम, ऑफिशियल लैंग्वेज, ऑफिशियल नेम, आउट ऑफ पॉकेट हेल्थ एक्सपेंडिचर, ये सब डेटा को ये पुल करता है. वसंत सर, आई विल सी स्टॉक मार्केट स्टडी इनपुट फ्रॉम यू एंड देन इन्वेस्ट, नॉट टू वरी फॉर दैट. So friends, this geography option is also helpful when you are doing some study like life expectancy kya hai, yeah, when you are making various infographics ki presentation banati ho, major India mein New Delhi, Islamabad ke capital kaun sa hai, really available ho jate hai. Aur fir us city पे भी हम चल जाते हैं क्योंकि वो वापस से उसका कंट्री रीजन क्या, उसका एरिया क्या है, उसका पॉपुलेशन टाइम जोन क्या है, इज देयर विद अस, बट वी डिडंट न्यू मेनी थिंग, हमें मालूम नहीं था. अगला जो अभी हम डिस्कस कर रहे थे, अभी यहाँ पर जैसे कुछ नाम है हमारे पास, मुझे संजीव जी, नरेंद्र जी, विकास जी, पवन जी, फिर मैं टोटल में 8 नाम थे, 5 यूनिक नाम हुए थे. सिंपली यहाँ पर बोला ऑफिस को सॉर्ट करिए इक्वल्स टू यूनिक, ये तो हो गया, ये हम लोग इसके पहले फंक्शन इनको सॉर्ट करके दीजिए मुझे. तो नरेंद्र जी का नाम अल्फाबेटिकल में पहले आएगा, इसलिए नरेंद्र जी, पवन जी, संजीव जी, श्याम, हम से हैं, हमें पता है
कि ये जो नाम है कोई प्रोडक्ट का नाम है, कोई सेल्स टीम का नाम है, उसमें से इन नाम के स्पोक्समैन है मेरे पास, या मैंने लिखा एक्स आर्टिकल ए जगह जाता है, एक्स आर्टिकल बी जगह जाता है, टोटल में कितने आर्टिकल्स है, तो मैं खाली आर्टिकल्स का नाम निकालना चाहता हूँ यूनिक, तो वो निकल जाएगा। उसके बाद मैंने ये तो स्पीड की बात की अभी तक, और हम लोगों ने कुछ कम सीखा था इन्फोग्राफिक्स में, एक बार देखते हैं फिर अपने डिस्कस करेंगे। मैंने एक कंपनी का एनालिसिस जस्ट अब इसमें मैं क्लिक करता हूँ, इसमें पूछता है If I just click in this, test होता है। तो ये क्या किया, ये हजार रुपया का जो मैंने पैसा लिया, ये हजार रुपया मैंने कंट्रीब्यूशन जो निकाला, उसमें 500 रुपया रॉ मटेरियल का कॉस्ट था, 200 रुपया लेबर कॉस्ट था, 100 रुपया पैकिंग मटेरियल था, स्क्रैप का सेल्स से माइनस 100 रुपया हुआ, मतलब कॉस्ट में गिरा, और 3 रुपया प्रॉफिट था, टोटल 1000 रुपया कलेक्शन हुआ। तो इस 1000 रुपये का ये ब्रेकअप दे दिया, इस 1000 रुपये का ब्रेकअप दे दिया, जिसमें 4 पॉजिटिव है, खर्चे, एक नेगेटिव है इनकम। तो दिस लुक्स टू बी वेरी हेल्पफुल, एंड जब हम इन्फोग्राफिक बनाते हैं या बनाते हैं वहां पर ऐसे तो अच्छा लगता है। किसका और कुछ हो सकता है, हाँ हो सकता है, क्या हो सकता है, 2012 2020 अभी 1300 है, तो कंपनी 800 का नेटवर्थ से 1300 कैसे पहुंचा, उसने 200 रुपया सपोज मैन्युफैक्चरिंग मैन्युफैक्चरिंग डिवीजन लॉस किया है उसने सपोज आईटी डिवीजन में, एंड उसने और प्रॉफिट किया था। तो अब मैंने इसका कंपनी का एक एनालिसिस करने का कोशिश किया, सपोज कि कंपनी 2020 में नेटवर्थ था 800 करोड़ रुपया, अभी 1300 करोड़ हो गया, तो मैन्युफैक्चरिंग 200 का प्रॉफिट, सर्विस ने 100 का प्रॉफिट दिया, आईटी डिवीजन में माइनस 100 का नुकसान हुआ 100 करोड़ का, एंड जॉब डिवीजन ने जॉब वर्क डिवीजन 300 करोड़ का प्रॉफिट दिया। तो लास्ट ईयर कंपनी 800 में था, अभी 1300 में पहुंच गया, तो उसमें क्या किस कितना कंट्रीब्यूट किया या योगदान किया, whether my internet has any issue kindly confirm whether my voice and video is clear। कन्हैया जी ने कहा है कि नेटवर्क इश्यू है, अब नहीं होना चाहिए मेरे ख्याल से। इट्स ओके, कंटिन्यू प्लीज। थैंक यू। तो फ्रेंड्स, आर यू एबल टू अंडरस्टैंड दिस वाटरफॉल मॉडल, बिकॉज़ ये इंपॉर्टेंट है। अगर हम इसको अपने रिपोर्ट्स में इशू करते हैं, विवेक आप कहां यूज करते हो, हम लोग जब दिखाते हैं कि कंपनी का लास्ट ईयर का सपोज एक्सपेंस 800 रुपया था, अभी 1300 रुपया हुआ, या 8 लाख था, अभी 13 लाख रुपया हुआ, तो उसका खर्चा क्यों बढ़ा या घटा, जो हम एनालिटिकल व्यू बोलते हैं ऑडिट में, ये चार्ट हमें बहुत हेल्प करता है, बहुत हेल्पफुल लगता है क्लाइंट्स को। एंड हम बताते हैं कि आपका टोटल सपोज लास्ट टाइम 800 का सेल्स था, अभी 1300 का है, तो नया कस्टमर एक्विजिशन से 200 का सेल हुआ, नया एक्विजिशन से 100, जो कस्टमर आपने खोया लास्ट टाइम उसने 100 का सेल्स दिया था, एंड ने जो लॉन्च किया था 300 का सेल्स। ये वाटरफॉल मॉडल हमें बताता है, दर्शाता है मूव ऑन करने के लिए। तो मेक सेल्स का टोटल फिगर मैंने क्या किया, सेल्स में जब आया तो मैंने क्लिक किया इसको, वन सेकंड, क्लियर टोटल कोई नहीं है, मैं फिर आया,
मैंने सेल्स कॉलम को सेट एस टोटल किया तो अपने आप टोटल ले लिया। लास्ट ऑप्शन को मैंने सेट एस टोटल किया तो अपने आप टोटल ले लिया। आई थिंक दिस वॉज अ इंटरेस्टिंग एंड इम्पोर्टेंट ऑप्शन। किसी ने पूछा था ये कहाँ से आएगा, इंसर्ट में अगर आप जाओगे यहाँ बहुत सारे ग्राफ्स का ऑप्शन है। लास्ट में ग्राफ्स का ऑप्शन है वहां पर दिखाता है इंसर्ट वाटरफॉल फनल स्टॉक सरफेस और ज्यादा चार्ट। ये चार्ट्स का ऑप्शन है, नया चार्ट है 2000 अगर लोग बात हमेशा बोलते हैं 20% हो गया 300 लोग अगर फाइनल देते हैं तो उसको परसेंटेज में कर देते हैं इनटू पर्सनल बहुत अच्छा चलता है तो और 20% अगर रियल देते हैं तो उससे तकरीबन समझे तो मार्केट अच्छा है 50% मिल जाता है। तो 1000 आदमी का सिस्टम में घुसा है पढ़ने के लिए एंड 30 आदमी को जॉब मिला। विवेक इसे मुझे फनल करके दिखा, फनल मतलब फिल्टर कर करके कहां से कहां पहुंचा। मैं फनल अप्रोच में जाता हूं। फनल में क्या दिखता है, हजार 60 पास हुए सीए फाइनल और 30 पास हुए जॉब, 30 को जॉब मिला। आने का बहुत सारे ऑप्शन है, सपोज कलर है वो कोई आप कलर ले लो, स्टाइल में आप चल जाओ स्टाइलिंग। तो दिस इज कॉल्ड फनल कि आपको सपोज मेरे को मुझे 1000 क्लाइंट मिला, 1000 क्लाइंट को मैंने कॉल किया था, 300 क्लाइंट ने मुझे बताया बोला आइए मिलिए बात करिए तो बताते कुछ काम है कि नहीं, 60 क्लाइंट ने मुझसे प्रेजेंटेशन दिया, 30 क्लाइंट ने मुझे काम दिया। सीए के फील्ड में भी वैसे ही होता है, आप स्टूडेंट हो या प्रैक्टिस में हो। तो दिस इज अ फनल चार्ट अगेन वेरी इंपॉर्टेंट फॉर वेरियस कंपनीज कि वो कितने कॉल कर रहे हैं और कितने कन्वर्ट हो रहे क्लाइंट। कन्हैया जी मैंने स्टार्टिंग में ही बोला था कि अभी सब एंड्रॉइड 12 वर्जन चलता है सपोज उसके लिए जाते हैं या OS, iOS 12, 13 जो चल रहा है। तो लेटेस्ट जो है आज मुझे बोला गया था 10 इम्पोर्टेंट टूल्स जो नए नए हैं वो बताने के लिए। एंड नए टूल्स ज़्यादातर ऑफिस 365 में मिलते हैं। मैंने फ्लैशफुल जो इम्पोर्टेंट फंक्शन आपको बताया था दैट इज अवेलेबल इन एक्सेल 2013 ऑनवर्ड्स। और बाकी ये सब जो नए नए चार्ट्स है यूनिक है सब यूनिक है 365 जो कि सब्सक्रिप्शन बेस्ड है उसमें अवेलेबल में उसे बता। और फिर ये बताइए मुझे कहीं पर मैं इस एग्जांपल में आता हूँ इसका काम इसको डिलीट कर देते हैं। अब मुझे यहाँ पर 1300 को डबल अंडरलाइन करना है। वे क्या बोल रहे हो अलग अलग डबल अंडरलाइन, पहली बार सुन रहे ये चीज। मुझे 1300 को डबल अंडरलाइन करना है, सिंगल अंडरलाइन नहीं करना। कैसे करेंगे, जैसे अंडरलाइन तो यहाँ से होते हैं तो सिंगल अंडरलाइन होता है, मुझे डबल अंडरलाइन करना है, कैसे करेंगे बताइए। कुछ अलग हो जाए तो मजा। ये हाँ मैं ये जो बता रहा हूँ ये खाली ऑफिस 365 में नहीं है, सब वर्जन में मिलेंगे आप। एनीवन हु कैन टेल मी हाउ टू डबल अंडरलाइन एन आइटम। हम लोग क्या करते हैं, हम लोग चल जाते हैं यहाँ पर मतलब बॉक्स में चल जाते हैं और यहाँ पर जाके हम ये वाला ऑप्शन चूज करते हैं। मगर जब इसको हम प्रिंट लेते हैं तो प्रिंट में वो पूरा आता है, मगर मुझे तो जैसे यहाँ अभी सिंगल अंडरलाइन हो मुझे डबल अंडरलाइन करना है। ऑल्ट एच पी अंडरलाइन नहीं होता है। अगर बॉर्डर जो आता है वो सेल के एंड में आता है, अगर हम सेल को यहाँ बड़ा कर देंगे तो बॉर्डर मुझे जो मिलेगा वो यहाँ मिलेगा। बॉर्डर हम जब करेंगे तो नीचे मिलेगा, ऊपर नहीं मिलेगा, मुझे तो उसके साथ चाहिए। जैसे कि सिंगल डबल चाहिए, यहाँ पर जो सिंगल आ रहा है मुझे डबल चाहिए। कोई भी जस्ट गेस करिए ना सर। हाँ जितनी है ये यहाँ
पर आप जाओगे डबल अंडरलाइन का ऑप्शन है, जहां हम हमेशा अंडरलाइन का ऑप्शन देखते थे, कभी एक्सप्लोर नहीं किए, वहां डबल अंडरलाइन का भी ऑप्शन है। और ये छोटी छोटी चीजें हैं जो हमें याद रखना पड़ेगा, नहीं तो जब हम कोई एक्सेल में अगर बैंक के लिए प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनाते हैं और खोजते रह जाते हैं भैया कैसे खोजे, कहाँ मिलेगा, कहाँ मिलेगा। आई होप दिस इज हेल्पफुल और ये हमें रोजमर्रा की जिंदगी में भी काम देगा। तो ये कुछ फंक्शंस थे जो मैंने आपको बताया। अब थोड़ी अलग दुनिया में चलते हैं। अभी तक हम लोग एक्सेल के बारे में डिस्कस कर रहे थे, अभी भी एक्सेल के बारे में ही डिस्कस करेंगे, मगर अब थोड़ा नेक्स्ट लेवल में ले जाते हैं एक्सेल को। विवेक नेक्स्ट लेवल में? हाँ सर, नेक्स्ट लेवल में ले जाते हैं। कंफर्म करिएगा मेरा स्क्रीन आप लोग को विजिबल है प्लीज। मेरे पास एक फाइल है। How many of you know there is something called macros? And how many of you use macros every day? मनीष जी जो कभी नहीं हुआ वो आज होगा। माय क्वेश्चन वाज हाउ मेनी ऑफ यू आर यूजिंग मैक्रोस एंड हाउ मेनी ऑफ यू फील, हाउ मेनी ऑफ यू नो अबाउट मैक्रोस एंड हाउ मेनी ऑफ यू आर यूजिंग इट। कितने जन मैक्रोस के बारे में सुने हैं, कितने जन यूज कर रहे हैं? क्या होता है आजकल के जमाने में मशीन लर्निंग, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ये सब शब्दों का बहुत प्रयोग होता है, और बोला जाता है जो काम रिपीटेटिव होते हैं, डेली होते हैं, जो काम रिपीटेटिव होती है या डेली होते हैं वो मुझे करने की इच्छा नहीं होती। तो मैं आप लोगों को कुछ दिखाना चाहूंगा, देखिए आपको यूजफुल लगता है कि नहीं। मैं जाता हूं, पहले कोई भी फाइल होता है अपने ऊपर में रहते हैं, मैं जाता हूँ व्यू में, मैक्रोस, रिकॉर्ड मैक्रोस, इस मैक्रो का नाम देता हूँ DTPA। ओके, मैं जैसे ही ओके लिखा उसने रिकॉर्डिंग चालू कर दी। मैंने क्या किया, कंट्रोल ऑल ए ई डिलिमिट, नेक्स्ट अदर्स, फिनिश, ऑल्ट ए, ऑल्ट डी एफ एफ, कंप्लीटिंग, कंट्रोल माइनस, कंट्रोल एफ, सर्च फॉर डॉट, रिप्लेस that dot with backspace, replace all, okay, now so see उन्होंने checking किया, enter enter, control day, alt h y, alt h, alt h, h, green, alt h, f c, white। मैंने जो किया, डरिए मत, घबराइए मत, आप लोग भी करें, कंट्रोल एस, व्यू, मैक्रोस, स्टॉप रिकॉर्डिंग। छोटी सी बात करिए, ये SAP से रिपोर्ट निकाली हुई है। मैं SAP से रिपोर्ट निकालता हूँ, वो शिकायत में थी, तो मैंने उसमें कुछ फॉर्मेटिंग किया। ये फॉर्मेटिंग मुझे रेगुलर करनी पड़ती है, तो मैंने क्या किया, उस फॉर्मेटिंग को जो मैंने इस फाइल किया उसको सेव किया, तो रिकॉर्ड कर लिया कि भैया मुझे बार बार ना करना पड़े, आप मेरे लिए अगले बार से कर देना। तो मैं फिर अगले बार गया, दूसरा फाइल को डंप किया, ये इसी फॉर्मेट में फाइल है, इसी कोड में निकला हुआ है। मैंने कुछ नहीं किया, मैंने मैक्रोस में गया,
मैं मैकोस में जाकर व्यू मैकोस किया, डीटीपीए बोल के मैकोस उसको रन किया। रन करते मैं पीछे घुमा तो जितने फॉर्मेटिक मुझे 25 सेकंड 30 सेकंड लगे थे, ये बड़े भी हो सकते हैं, 2 मिनट 3 मिनट का भी हो सकता है, ये 10-15 मिनट का भी रिकॉर्डिंग हो सकता है। मैंने जो इतने सारे स्टेप्स किए थे उस स्टेप्स को रिकॉर्ड कर लिया। रिकॉर्ड करने के बाद मैंने उसको रन किया, रन करके उस रिपीटेटिव एक्शन को उसने सेव किया था, उसको वन बाय वन वो रन करके मुझे वही फाइल दे दिया। वापस से मेरे टीम ने मुझे दम करके दिया लेटेस्ट फाइल, भैया ये लेटेस्ट फाइल है 31 मार्च का। मैं वापस मैक्रोस में गया, बोला डीटीपीए बोल के मैंने एक रिकॉर्डिंग की थी उसे रन करो, रन की, वापस से मुझे वही आउटपुट मिला जो मुझे चाहिए था। यही काम होता है मैक्रोस का। तो दोस्तों आपको मैक्रोस के बारे में मैंने एक ही चीज बोला था कि मैं आपको कॉन्सेप्ट दूंगा, मैं आपको फिशिंग बताऊंगा, फिशिंग आपको करना है, मछली आपको करनी है। मैंने कॉन्सेप्ट दिया मैक्रोस में कि आप रिपीटेटिव काम करते हो, एक फाइल को सजाने का ही काम करते हो। सपोज बैंक से स्टेटमेंट डाउनलोड करते हो, उसको एक काम आने के कुछ कुछ स्टेप करते हो, तो उसे प्लीज आप रिकॉर्ड कर लीजिए, नेक्स्ट टाइम से वो स्टेप्स आपको नहीं करना पड़ेगा। विवेक मैक्रोस सैप ये सब तुम बड़ा बड़ा खाली बात करता है, कुछ काम का बता, ये सब में मजा नहीं आया। चलिए कुछ अलग करते हैं, कुछ अलग करते हैं। ये हमने कर लिया है, गिव मी वन सेकंड प्लीज। तो फ्रेंड्स अभी तक हम लोगों ने क्या क्या सीखा प्लीज रिपीट करिएगा, तो मालूम पड़ेगा कितने लोग सीखा और कितने लोगों ने कहा सुना। तो चैट बॉक्स को यूज करिए, अभी तक हम लोगों ने क्या क्या सीखा। कुछ नहीं सीखा, यूनिक कंट्रोल ई ट्रिमिंग फंक्शन मैक्रोस यूनिक फंक्शन। हाउ मेनी ऑफ यू आर यूजिंग टैली, टैली कितने लोग यूज करते हैं? यस एवरीवन यूजेस टैली। तो अब थोड़ा अपने करीब आते हैं, जो हम लोग डेली करते हैं उसमें कुछ करते हैं। ये टैली का एक रजिस्टर डेटा ऐसे दम होता है, डेटा ऐसे दम होता है। विवेक इस तरह के डेटा से जब प्लान को हम रिपोर्ट देते हैं मुझे एनेक्सचर बनाना पड़ता है, तो बताओ तो एनेक्सचर जल्दी से कैसे बनाया जाए। मैंने इस रजिस्टर को कॉपी कर लिया, उसके बाद मैं क्या किया, क्रेडिट के बाद जाके कुछ लिखा नरेशन इक्वल्स टू डाउन एरो कंट्रोल सी, एकदम लास्ट में चला गया नरेशन कंट्रोल सी ऑल ई एस यू। मतलब मैंने नीचे गया, मतलब भैया इसके नीचे वाला नरेशन को यहाँ ला दो, ले आया, उसके बाद कंट्रोल सी ऑल ई एस वी पे स्पेशल कर दिया, स्पेशल कर दिया कंट्रोल सी ऑल ई एस वी कंट्रोल ए ऑल डी एफ एफ। अब क्या करोगे विवेक, यहाँ को मर्ज किया हुआ ऑल एच एम सी अनमर्ज किया, फिर ऑल डी एफ एफ फिल्टर लगाया ऑल डी एफ एफ। फिल्टर लगाने के बाद मैं बोला कि डेट के पास जहां जहां ब्लैंक है उसको उड़ा दीजिए, इफ दिस ब्लैंक ओके माइनस ऑल डी एफ एफ ऑल एच वाई ऑल एच डब्ल्यू पर्टिकुलर्स वाउचर, ये मुझे लगता नहीं है
कंट्रोल जेट वाउचर नंबर लगता है, डेबिट क्रेडिट लगता है, तो एनएक्सचेंज ऐसे बनाते हैं हम लोग, एनएक्सचेंज हम लोग ऐसे बनाते हैं। मगर जिस तरीके से मैंने अभी बताया एनएक्सचे बनाना, जो कि 30 सेकंड लगा, आप लोग के टीम को अगर ये बताया जाए कि भैया कंट्रोल डाउन एरो, कंट्रोल डाउन एरो, उसको आप नरेशन वाले कॉलम में ले आइए, फिर सबको पुल करके नरेशन उसमें से पुल कर लीजिए, पुल करने के बाद आप इसको यूज करिए। आप देखिए, मैंने आपको सुबह कुछ फ्लैशफुल बोल के सिखाया था, करेक्ट सर? मैं क्या करूंगा, ट्रैवलिंग एक्सपेंस का क्लाइंट बहुत सारे हेड बना के रखे, मैं कंट्रोल सी करके कंट्रोल वी करूंगा, फ्लैश फिल करूंगा, अब इसमें मैं फिल्टर लगाऊंगा ऑल दी एफएफ, मैं बोलूंगा क्लाइंट को भैया आपका ट्रैवलिंग खर्चा बहुत है, ट्रैवलिंग भैया ट्रैवलिंग का खर्चा आपका बहुत है, AFA accommodation इस बोल के आप खर्चा भुगताते हो, तो विद इन वन सेकेंड मैंने फ्लैश फिल यूज करके ट्रैवलिंग एक्सपेंस AFA ट्रैवलिंग एक्सपेंस अकोमोडेशन अलग अलग लेजर में जो थे उसको हम क्या करते, पहले कट करके एक जगह पेस्ट करते थे या फिल्टर करके कॉपी करके पेस्ट स्पेशल करते थे, मैंने विद इन वन सेकेंड ट्रैवलिंग एक्सपेंस के जितने हेड है उसको अपने एक जगह ले आया। अब बताया मैं ट्रैवलिंग का आपका 3, 2, 5 1,99,000 का खर्चा है, और इसमें कुछ और करते हैं, क्या करते हैं, एल पे कंट्रोल ई, अब मैं जाके बोलूंगा ऑल दी एफ एफ अभी नेटवर्क का इशू अभी है कि आवाज क्लियर है सर, प्लीज कंफर्म करिएगा वापस से, अब नेटवर्क का इशू होगा तो भैया जियो भी फेल हो गया यहाँ तो है, ओके आई डोंट नो व्हाई दिस नेटवर्क इशू, अदरवाइज मेरे ऑफिस में कभी नेटवर्क का इशू मैंने सुना नहीं है, आज ही इसे होना था, ओके आई विल जस्ट can go to in my office wifi, let me check, yeah, so I was saying that मुझे अब निकालना था AFA, मैंने AFA को कॉपी करके कंट्रोल ई मारा तो आ गया कौन कौन से AFA वाले हैं, अब किस किस को ये दिया गया है AFA, तो मैं इसमें लिखता हूँ कि SS MJ सिंह है, सफी है, ये लोग को फ्लाइट का टिकट दिया गया, अब वो लोग फ्लाइट के टिकट के लिए एलिजिबल थे कि नहीं थे, हमारे ऑडिट का इशू हो जाता है whether they were having the power to go on flight or they were eligible for flight or not, you can check from this. इसके साथ फिर मैं जाके देखता हूँ accommodation, मैं accommodation में देखता हूँ कि किसका कितना रहने का भाड़ा लगा, किसी का 22,000 लगा, किसी का 14,000 लगा, क्यों लगा, फिर पी आचार्य कंपनी के डायरेक्टर लेवल सीनियर लेवल आदमी था तो उनका लगा तो समझ में आता 5-star होटल में रुके होंगे, फिर मैं यहाँ जाके देखता हूँ बैंक चार्जेस, ये नॉर्मल है कार्ड, ये भी नॉर्मल है कंट्रोल जेड, कंट्रोल जेड, तो सिमिलरली फ्लैश फिल कैन आल्सो हेल्प अस, फ्लैश फिल कैन आल्सो हेल्प अस टू गेट दिस अकाउंट, जैसे मैं यहाँ पर जाके अब दिखता हूँ कि भैया बिल्डिंग एंड फ्लैट में कितना खर्चा हुआ, ये की है इसमें सपोज मेन प्लांट में कितना खर्चा हुआ, मेन प्लांट मेन प्लान की कंट्रोल अकाउंट है, उसको आप यहाँ पर निकाल के देख लो, तो आई एम सेइंग हाउ इम्पोर्टेंट इज फ्लैश फिल व्हेन आई एम डूइंग लेजर स्क्रूटनी वाया टैली, जस्ट इमेजिन हम टैली से जब लेजर स्क्रूटनी कर रहे हैं तो कितना इम्पोर्टेंट है, इसी तरह से अगर मेरे पास सपोज है ना बैंक का चेक नंबर है और आदमी एक ही तरह नरेशन लिखता है बिंग चेक नंबर सो मच, बिंग चेक नंबर सो मच, तो चेक नंबर को आप पुल कर सकते हो नरेशन से यूजिंग फ्लैश फिल,
बैंक का नाम पूछा सकते हो नरेशन से यूजिंग सैशविल, क्योंकि आदमी का लिखने का तरीका वही होता है, आदमी का लिखने का तरीका वही होता है, तो उससे आप जो जो चाहो, अगर वो सेम फॉर्मेटिंग में है तो उसमें से आप कुछ भी पुल कर सकते हो. I will close this. I'll close this. I'll again go to my codes. अब मैं आपको मैकोस में एक चीज दिखाना चाहूंगा. ये मैंने कुछ साल पहले बनाया था. Enable content. ये अगेन मैकोस है. मैं क्या करता हूँ, मैं ब्राउज करता हूँ, डेस्कटॉप में जाता हूँ, PTPA में जाता हूँ, ओके करता हूँ. मैंने बोला इस फोल्डर में जितने भी फाइल का नाम है मुझे फेच करके दो. वो ज्यादा नाम आ गया. ठीक है, मैं ब्राउज में ले जाता हूँ इस पीसी. नोट्स इन दिस मैं बोलता हूँ इंडेक्स चेकलिस्ट में जो भी फाइल है मुझे फेच कर दीजिए. ये उस फोल्डर में जो भी फाइल्स था उसके नाम मुझे यहाँ निकाल के दे दिया, प्लस उसका लोकेशन बताया, फाइल का साइज बताया और लिंक दे दिया. तो मैं जहाँ यहाँ पर जैसे ही उस फाइल को क्लिक करता हूँ तो वो फाइल मेरा खुल जाता है. इसी तरह से हम अपना डेटाबेस बनाते हैं, कोई भी चेकलिस्ट बनाते हैं, तो अगर हम फाइल को क्लिक करते हैं तो वो खुल जाए तो लाइफ हमारी सिंपल हो जाती है. इंडिया 115 तो यहीं से देखिए 115 का लिंक कहाँ है. या मुझे इंडिया 111 तो यहीं से मैं उसका लिंक निकाल दिया. सो इसको फिर कॉपी करके आप पेस्ट करके यू कैन वर्क ऑन दिस. ऑल दी एस वी एंटर कंट्रोल वी. फाइल का पाथ से मुझे कोई मतलब नहीं, साइज से मतलब नहीं, फाइल टाइप से मतलब है थोड़ा बहुत, कब मॉडिफाई हुआ था मुझे कुछ नहीं करना है. HOI इसको भी थोड़ा फिल्टर कर देते अपन. ऑल दी एफ एफ मुझे खाली एक्सेल शीट चाहिए, इंडेक्स चेकलिस्ट या खाली मुझे PDF शीट चाहिए. ये मेरा इंडेक्स के चेकलिस्ट बन गया. मैं कौन कौन से इंडेक्स, क्या नाम है उसका, मैं यहाँ से पुल कर सकते हो, पुल करके खोल के पढ़ सकते हो. तो अपने ऑफिस में जितने AS है, जितने अमेंडमेंट्स आते हैं, दिस इज कॉल्ड फाइल मैनेजर, जो मैंने मैकोस से बनाया है. या मैं ये बोल रहा था, आई हैव मेड दिस फाइल मैनेजर. दिस फाइल मैनेजर इज मेड यूजिंग मैकोस. यहाँ पर मैंने उसको बोला कि भैया इस फोल्डर में जाओ, फोल्डर को सिलेक्ट किया, इसमें से जो भी फाइल्स है फेच ऑल फाइल टाइप्स. आप बोलेंगे सब फाइल टाइप मत फेच करो, आप खाली एक्सेल का फाइल फेच करो या PDF का फाइल फेच करो. और मैं जैसे ही फेच ऑल फाइल्स लिखता हूँ तो जितने उस फोल्डर में फाइल्स है वो यहाँ पर आ जाते हैं, और फिर इसको पे स्पेशल करके मैं यूज करता हूँ. तो मैं बोल रहा हूँ अगर मैक्रोस आप ठीक से यूज करते हो, अगर तो मैक्रोस का एक और टॉपिक होता है विजुअल बेसिक, VBA. उस VBA को आप यूज कर सकते हो, और VBA को यूज करके आप इस तरह के फाइल्स बना सकते हो. यूज करके इस तरह का फाइल बना सकते हो. इसी तरह से मैं मैक्रोस को यूज करता हूँ इन पर्पस के लिए. ये टैली में बहुत बार डेबिट क्रेडिट आता है, DR क्रेडिट, 3-4 वर्ड्स है उसे कंबाइन करना, कन्वर्ट नंबर टू
क्रिएट इंडेक्स लिंक का वर्कशीट, बहुत सारे वर्कशीट है उसका लिंक क्रिएट करना। अब दोस्तों मैं आपको जो दिखाने जा रहा हूँ ये बहुत छोटी सी बात है मगर अगर हम उसको याद रखें तो बहुत हेल्पफुल है, बहुत हेल्पफुल है। एक चीज बताइए, हम कोई भी चीज कॉपी करते हैं, जैसे मैं यहाँ दूंगा नेम ऑर्गेनाइजेशन डिग्री, मैंने नेम लिखा श्याम डी टी पी ए सी ए, संजीव डी टी पी ए सी ए, संजय डी टी पी ए सी ए, विवेक डी टी पी ए सी ए, अभिषेक डी टी पी ए सी ए, नेम ऑर्गेनाइजेशन डिग्री, यानी सपोज एग्जांपल के लिए चार पांच नाम दे दिया, ऑर्गेनाइजेशन लिख दिया ई आई आर सी राम श्याम घनश्याम रवि। अब बताइए मैंने इसको कॉपी किया, फिर मैंने इसको यहां से कॉपी किया तो मेरे पास क्या कॉपी हुआ? सेकेंड शीट कॉपी हुआ, लास्ट वन कॉपी हुआ, किसी और का कोई आंसर है कि इसमें लेटेस्ट कॉपी हुआ? मैं लास्ट वाला ही कॉपी हुआ तो मैं कंट्रोल जेड करता हूँ, तो ये लास्ट वाला कॉपी हुआ तो पुराना वाला, लास्ट वाला ही कॉपी हुआ तो पुराना जो मैं बताया वो वापस कैसे आ गया? इसीलिए इम्पोर्टेंट है जानना। मैंने एफ1 करता हूँ, यहाँ पर क्लिप बोर्ड यहाँ लिखा हुआ है ना, मैं क्लिप बोर्ड एम्प्टी है यहाँ पर, मैंने यहाँ पर गया कंट्रोल सी कॉपी किया, फिर यहाँ पर गया मुझे राम से कॉपी करना था, कंट्रोल सी कॉपी किया, फिर मैं शीट 3 में गया पेस्ट ऑल, सब कुछ नहीं, मैंने एक वर्ड फाइल खोला, यहाँ गया पेस्ट ऑल, जो मैंने एक्सेल में कॉपी किया था वो वर्ड में पेस्ट कर दिया, तो समझ में आया? हम लोग क्या करते थे, वापस से जूम इन करता हूँ, मैं ये बोल रहा था I was saying that if I copy this control C, then I am again copying this control C. Which one gets copied? Which one gets copied? Many people said last one, but I said that's incorrect. Suppose when I copy this sheet 1 control C, ये copy हो गया। मैं जब second sheet में जाता हूँ और copy करता हूँ, ये भी कॉपी होता है, पहला वाला भी उसके दिमाग में है, इसलिए मैं जब थर्ड शीट में गया पेस्ट ऑल किया तो पहला वाला जो कॉपी था वो प्लस सेकंड वाला कॉपी था वो सब हुआ। अभी तो हम लोग क्या करते थे, पहला शीट से कॉपी करके यहाँ लाते, फिर दूसरा शीट से कॉपी करके उसके नीचे लाते, फिर तीसरा शीट से कॉपी करके उसके नीचे लाते, ऐसा अगर 20-25 शीट में अगर MIS का काम करना है हमें तो बहुत टाइम कंज्यूमिंग था, मगर MIS में फॉर्मेट अगर सेम है तो मैं कॉपी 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 पेस्ट कर सकता हूँ। अभी हम कॉपी पेस्ट करते थे, अब मैं कॉपी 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 पेस्ट कर सकता हूँ। दिस इज सेड टू बी कंसोलिडेटिंग एरियाज। व्हाट आई सेड वाज दैट व्हेन आई एम यूजिंग एक्सेल टिल नाउ आई वाज कॉपिंग दिस टेकिंग टू द थर्ड शीट, देन आई वाज कॉपिंग द सेकंड शीट एंड देन टेकिंग टू द थर्ड शीट। We always had this funda of copy paste, but today we are learning that there is an option for sheet 1 control C copied, sheet 2 control C copied,
Sheet 3, paste all. Paste all means till now we had a concept of copy, paste, copy, paste, copy, paste. But today we have learned that in Excel or Word or PowerPoint, there's an option called copy, paste, copy, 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 paste. Means we don't have to just copy, paste, we can copy at a one go with various sheets and paste in a single click at any place. So was this helpful, my friends? क्या आप लोगों ने कभी सोचा था इस तरह से कंसोलिडेट हो सकता है? Have you ever thought that we can consolidate our copy paste? Because when you are working in a payroll software, when you are doing audit, when you are using large data, and the MIS is of the same type, we can actually copy all the MIS in one go and we can paste. So Excel is something where you can actually save time. So this was the another topic which we discussed, copy paste. We have also discussed double underline, which is an important but small area. Now we'll move to something else. Friends, how many of you are actually using SUMIF option for making balance sheet? What I have seen in some of my clients who are making balance sheet with Tally, that they don't use the SUMIF function. Vivek, what is SUMIF? SUMIF is a function which can actually sum from various figures and take it in a one place. Suppose this is a tally I've got, which I've taken from, this is a trial balance which I've taken from Tally. From this trial balance, I have done some work. Kya work kiya maine, what work I have done? I have grouped this tally items into main head, head, subhead. And then there's the opening balance, debit credit, and closing balance. If there's any adjustment, I've adjusted that and got an adjusted balance. That is opening, debit, credit, closing, positive or negative has been taken out. Vivek, what is this main head, head, subhead? This is the funda what we call as SUMIF. In SUMIF, what happens, friends? Suppose I'll take you to link of this. I'll say over here that you please go and SUMIF from the trial balance, adjusted trial balance sheet, and take D7 to D73. That is the column of the adjusted figure. And go and look over there for something called balance with bank. So what does this function do? This function will go over your TB adjusted and look over here for balance in cash and balance in bank. Over here, there is something called balance with bank. So wherever grouping of balance with bank is there, they will take the adjusted figure of 82011 and put over 82011. Vivek, what is another benefit? Another benefit is Alt-NB. I have made a pivot table. Pivot table बोल के कुछ होता है, मैंने वो बनाया. मैं उसमें एक और चीज आपको समझाऊंगा. I'll make you understand one more important aspect of pivot table. In this, I'll take a subheading over here. And I'll take over here adjusted amount. I'll also try and take the heading, because heading will help me to say where the grouping is. So when we are making a balance sheet of any client, we have cash and cash equivalents. I know the grouping is correct. Salary, staff welfare. Now, many times my fellow friends ask me, Vivek, we have to check the grouping. So what is grouped in what? Salary mein salary is grouped, staff welfare is grouped, tangible asset, motor car, polo car, urbana facilities grouped, in capital advance, ABN, LLP, advance, ANB, advance for flat, all the capital advance is booked. Similarly, I can see the grouping is correct or incorrect. By checking whether the grouping is correct or incorrect, my half of the work is complete as an auditor. And I ask my client to make a balance sheet in this format only. If they make balance sheet in this format, it is very helpful for me. It is very helpful for me. Rashmiji, creating macros function is a bit advanced version of Excel. So I have given you a concept that there is something called macros which you can create, and you don't have to learn code for that. So whatever you do for that coding, just go to Google and search for
VBA code 2. When you search for VBA code 2, when you search for VBA code 2, you get the codings from there. Kindly confirm whether my network issue is still persisting, Tomoji, or else I'll change my server again. Issue is there. Today I'm facing for the first time the network issue. I'll just change my again the Wi-Fi router. Give me 1 second. No, I said VBA code 2. VBA code 2 do something. You just go to Google and search for the YouTube videos and understand how to use those codes. Friends, I told you that I have given you the concept of macros, and to deep dive in that, you have to just Google out and learn yourself, because macros, only macros session, if you take, it will take 5 to 6 complete days to understand macros. So friends, I think this summit balance sheet was also an important topic which I wanted to discuss. And if you have any question, I'm ready to take that. Over to Shyam Agarwal. Thank you, Vivek. Thank you so much. I would request the participants, if they have any query, they can just raise their hand. One of the co-hosts will unmute them. Or they can write in the chat box if required. Amit, any hands? Not there. Raise of hands, Sham. Sumit? Yes, not there. I would ask you to unmute Rajesh ji so that we can take it forward. Yes, sir. Yes, Sam. Thank you. Thank you, Vic, for the wonderful session. Rajesh bhai is here to give the final vote of thanks. Vote it's Rajesh all bhai. My pleasure, thank Sam. Thank you, Sam. Good evening, everyone. On behalf of DTP and myself, I thank CA Vivek Agarwal for giving wonderful derivation on first day workshop on technology every professional should know. I thank past president, office bearer, and participant for joining. I thank CA Sanjeev Sanghai, advisor of InfoTech committee, CA Shyam Agarwal, chairman of InfoTech committee, CA Bharat D. Saraogi, co-chairman of InfoTech committee, and all members of InfoTech committee for conceptualizing such nice event. Thanks to all. Thank you, Vivek. And thank you to the participants. We'll be sharing the required files by Vivek in our WhatsApp group. And hope to see you tomorrow again with same enthusiasm. Thank you, everyone. Have a thank nice you, everyone. Bye-bye. My request to thank please you. Fill the form, feedback form. And yeah, Sumit, please guide them how to fill up the form. I've shared the link. Request all to please fill the feedback form. Thank you. Thank you, everyone. Thank you. Thank you. Thanks, Vivek.